हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज के इस वीडियो में हम दुनिया के 10 सबसे एडवांस फाइटर जेट्स के बारे में बताएंगे। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब के बटन को क्लिक करें और साथ में बेल वाले आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारे नए आने वाले इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप तक पहुंच सकें। नंबर 10, राफेल। राफेल एक 4th जनरेशन ट्विन इंजन मल्टी रोल फाइटर जेट है और इसको फ्रेंच की कंपनी डसॉल्ट ने डेवलप किया है। राफेल की एक यूनिट की कॉस्ट 74 मिलियन यूरो है और इसकी स्पीड 2223 किलोमीटर पर घंटा है। अभी तक 4 ममालिक इसको ऑपरेट कर रहे हैं, जिनमें फ्रांस, इजिप्ट, कतर और इंडिया शामिल है। नंबर 9, F-15 ईगल। F-15 ईगल एक अमेरिकन डबल इंजन फाइटर जेट है और ये 1962 में प्रोड्यूस्ड हुआ और इसकी कॉस्ट 27 मिलियन US डॉलर है और इसकी स्पीड 3017 किलोमीटर पर घंटा है। अभी तक 4 ममालिक इसको ऑपरेट कर रहे हैं, जिनमें सऊदी अरेबिया, जापान, इसराइल और अमेरिका शामिल है। नंबर 8, JF-17 थंडर। JF-17 थंडर एक सिंगल इंजन मल्टी रोल कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है और ये फाइटर जेट चाइना पाकिस्तान ने मिलकर बनाया है। JF-17 थंडर को पाकिस्तान एयरफोर्स का बैकबोन भी कहा जाता है। JF-17 थंडर की कॉस्ट 25 मिलियन US डॉलर है और इसकी स्पीड 1960 किलोमीटर पर आवर है। अभी तक 3 ममालिक इसको यूज़ कर रहे हैं, जिनमें पाकिस्तान, नाइजीरिया और म्यांमार शामिल है। नंबर 7, यूरोफाइटर टाइफून। यूरोफाइटर टाइफून ट्विन इंजन मल्टी रोल एयरक्राफ्ट है और इसको ब्रिटिश एरोस्पेस EAP ने डेवलप किया है और इसने फर्स्ट फ्लाइट 1994 में की और इसकी स्पीड 2125 किलोमीटर पर घंटा है। एक यूनिट की कॉस्ट 90 मिलियन यूरो है। जो ममालिक इसको इस्तेमाल कर रहे हैं, इनमें ऑस्ट्रिया, जर्मनी, इटली, कुवैत, ओमान, सऊदी अरेबिया और स्पेन शामिल हैं। नंबर 6, F-22 रैप्टर। F-22 रैप्टर एक 5th जनरेशन फाइटर जेट है। ये 2005 से सर्विस में आया और इसको USA की कंपनी लॉकहीड मार्टिन एरोनॉटिक्स एंड बोइंग डिफेंस स्पेस एंड सिक्योरिटी ने डेवलप किया है और इसने फर्स्ट फ्लाइट 1997 में की। अभी तक USA ने 195 F-22 रैप्टर को तैयार किए हैं और इसकी कॉस्ट 150 मिलियन US डॉलर है और इसकी स्पीड 2410 किलोमीटर पर घंटा है। नंबर 5, मित्सुबिशी X2 शेंशन। मित्सुबिशी X2 शेंशन जापान का 5th जनरेशन फाइटर जेट है और इसको जापान की कंपनी मित्सुबिशी हेवी इंडस्ट्रीज ने डेवलप किया है और इसकी स्पीड 2570 किलोमीटर पर घंटा है और अभी जापान ने सिर्फ एक जेट को बनाया है। नंबर 4, शिनयांग FC-31। शिनयांग FC-31 को J-31 भी कहा जाता है। ये चाइना की बनाई गई ट्विन इंजन 5th जनरेशन फाइटर जेट है और इसको शिनयांग एयरक्राफ्ट कॉर्पोरेशन ने डेवलप किया है और इसने फर्स्ट फ्लाइट 2012 में की और अभी तक चाइना ने 2 जेट को बनाया है। अभी तक चाइना ने 2 जेट तैयार किए हैं और एक यूनिट की कॉस्ट 170 मिलियन US डॉलर है। नंबर 3, J-20। J-20 एक स्टेल्थ मल्टी रोल कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है और इसको चाइना की कंपनी चिंगडू एरोस्पेस कॉर्पोरेशन ने बनाया है और इसने फर्स्ट फ्लाइट 2011 में की और इसकी स्पीड 2100 किलोमीटर। नंबर 2, सुकोई Su-57। सुकोई Su-57 एक रशियन 5th जनरेशन फाइटर जेट है और इसको सुकोई कंपनी ने डेवलप किया है। सुकोई Su-57 ने पहली उड़ान 2010 में की। सुकोई की एक यूनिट की कॉस्ट 50 मिलियन US डॉलर है। सुकोई कंपनी ने अभी तक 10 सुकोई 57 जहाज बनाए हैं और इसकी स्पीड 2440 किलोमीटर पर घंटा है। नंबर 1, F-35।
F-35 ایک امریکن سنگل انجن 5th جنریشن اسٹیلتھ فائٹر جیٹ ہے اور اس کو لاکہیڈ مارٹن ایروناٹکس کمپنی نے ڈیولپ کیا ہے. اس نے فرسٹ فلائٹ 2006 میں کی. امریکہ نے ابھی تک 400 سے زائد F-35 جیٹس تیار کیے ہیں اور اس کی ایک یونٹ کی کاسٹ $94 ملین ہے.